देखो दोस्त, अगर सिर्फ पढ़ाई करने से पैसे आते तो इस दुनिया में सबसे अमीर टीचर होते, ना कि एलोन मस्क। अगर सुबह जल्दी उठने से घर में समृद्धि आती तो सबसे धनी इंसान एक अखबार वाला होता। और इसी तरह से अगर जिम जाने से शक्तिशाली होते तो इस दुनिया पर बॉडी बिल्डर राज करते। दोस्त, मेरे कहने का सीधा सा मतलब ये था कि तुम जो हो, जैसे हो और जो करे हो वो सब ठीक है। दूसरों पर ध्यान देने के बजाय अपने काम पे फोकस करो और सिर्फ पैसा कमाओ। और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे फॉलो भी कर लो।